दोस्तों आज मेरे पास एक इन्फिनिक्स हॉट 10 पहले फ़ोन आया है और इस फ़ोन पर दोस्तों साउंड का प्रॉब्लम है। यानी जब भी हम ऑडियो वीडियो बजाते हैं तो साउंड बिल्कुल ही कम आ रहा है फ़ोन के अंदर से। हमारा स्पीकर दोस्तों फटा भी नहीं है, कहीं से नहीं कहीं कुछ हुआ है, फिर भी आवाज़ बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को जो आज की इस वीडियो में विदाउट स्पीकर चेंज किए ही आपको जो है आवाज़ को जो है निकाल के दिखाने वाला हूँ फ़ोन के अंदर से। तो दोस्तों जो प्रॉब्लम है हमारा वो ऊपर से जो हमारा जो ईयर स्पीकर के ऊपर जो है दोस्तों देख लीजिए, ये जो दोस्तों फ्रंट कैमरे के ऊपर पे एक जाली लगा होता है, जो कि ये जाली बिल्कुल डस्ट जाने की वजह से जो है वो जाम हो जाता है। ठीक है, तो दोस्तों आपको जो एक पतला सा सुई ले लेना है और आपको जो एक एक करके जितना सारा होल यहाँ पर दिख रहा है सब सारा होल को जो है आपको क्लीन कर लेना है। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है इन्फिनिक्स के फ़ोन पे अधिकतर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इन्फिनिक्स का कुछ कुछ ऐसा मॉडल है दोस्तों जो कि उसका आवाज़ है कुछ इसी प्रकार से जो ऊपर से आता है। ठीक है, उसका जो दोस्तों लाउड स्पीकर है वो ऊपर की ओर लगा होता है और वहाँ पर दोस्तों प्रॉपर अच्छे तरीके से जो होल बना हुआ होता नहीं है, बिल्कुल हल्का हल्का सा जो है दोस्तों होल बना रहता है, लेकिन वो जो होल है वो डस्ट वगैरह जाने की वजह से जो है वो जाम हो जाता है। इसलिए आपका जो आवाज़ है वो बाहर जो है नहीं निकल पाता है, अंदर ही अंदर गूंजता रहता है फ़ोन के अंदर। ठीक है, तो देख लीजिए दोस्तों आपको जो एक पतला सा सुई लेना है। सुई लेने के बाद दोस्तों आपको एक एक करके जो सारा होल को आपको क्लीन कर लेना है। इस तरह से दोस्तों आपको जो एक एक करके सारा होल को जो है क्लीन कर लेना है। आपको जो दोस्तों 90% जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब आप लोग कहेंगे दोस्तों 90% क्यों, तो क्योंकि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है वो इस जाली की वजह से होता है। अगर आप इस जाली को निकाल कर फेंक देंगे तो आपका 100% आवाज़ बाहर की ओर निकलने लग जाएगा आएगा। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम भी होता है दोस्तों, अगर आप पूरा का पूरा जाली को जो है निकाल कर फेंक देंगे तो क्या होगा कि आपका जो फ्रंट कैमरा है उसके अंदर डस्ट चल जाएगा। ठीक है, और कैमरा जो है आपका ब्लर हो जाएगा, कैमरा ख़राब हो जाएगा। इसलिए आपको जो जाली को निकाल कर फेंकना नहीं है। हो सके तो दोस्तों कोई भी एक आपको जो है नियरेस्ट शॉप पर जाकर जो है मतलब मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पर जाकर जो है आप एक नया वाला जाली लगवा सकते हैं, जो अवेलेबल मार्केट में मिल जाता है। ठीक है, देख लीजिए मैंने कुछ इसी प्रकार से साफ़ कर दिया हूँ दोस्तों। साफ़ करने के बाद दोस्तों आपको जो इस तरह से साफ़ कर लेना है। ठीक है, आपको जो है आहिस्ता आहिस्ता से करना है, ज़्यादा अंदर जो है सुई को नहीं डालना, नहीं तो आपको जो है कुछ पार्ट्स जो है वो डैमेज हो सकता है। फ़ोन के अंदर का जो पीसीबी बोर्ड है हमारा वो ऊपर की ओर ही रहता है। ठीक है, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो कुछ इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन का जो है आवाज़ को क्लीन कर सकते हैं, आवाज़ को जो है दोस्तों बढ़ा सकते हैं। ठीक है, और ये जो प्रॉब्लम दोस्तों ओनली इन्फिनिक्स के फ़ोन पे ही अधिकतर देखने को मिलता है। कुछ कुछ ऐसा मॉडल है जो कि उसका लाउड स्पीकर दोस्तों ऊपर की ओर होता है। तो दोस्तों आपको छोटा सा जानकारी कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और इस वीडियो से अगर आपका कुछ हेल्प हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। और कुछ इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन का जो स्पीकर को क्लीन कर सकते हैं। जब तक आपका आवाज़ फटा हुआ ना निकले तब तक जो है आपको स्पीकर चेंज नहीं करवाना है, इस तरह से क्लीन करते जाना है और अपने फ़ोन को चलाते जाना है। बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही।